नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेचुरोपैथ एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट। दोस्तों, आज मैं वीडियो लेकर आई हूं। अगर किसी भी व्यक्ति को ड्राई खांसी होती है तो उसके लिए एक्यूप्रेशर में क्या ट्रीटमेंट होगा। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, अपना राइट हैंड लेना है। राइट हैंड पर आपने सबसे पहले आपने इस तरह की रिंग लेनी है और रिंग से आपने एक बार सारा अपने इस तरह से हाथ पर एक बार को रिंग को घुमाना है इस तरह से। इस तरह से आपने सारी फिंगर्स पर, थंब समेत सारी फिंगर्स पर आपने इस तरह से घुमाना है। उसके बाद में आपने क्या करना है, अपने राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर लेनी है। इंडेक्स फिंगर पर इस जगह, जिस जगह सेकंड जॉइंट पर जिस जगह डॉट लगा है, इस जगह इसको आपने प्रेशर देना है। प्रेशर हल्का हल्का देना है, ज्यादा तेज नहीं देना है। इस तरह से हल्का हल्का इस तरह से आपने हल्का हल्का प्रेशर देना है। प्रेशर देंगे इस तरह से 1 मिनट के लिए। 1 मिनट में कई बार आपको इस तरह से प्रेशर देना है, हटाना है, थोड़ा दबाना है, हटाना है, दबाना है, हटाना है। प्रेशर ज्यादा तेज नहीं देना है जिससे कि यहाँ रेडनेस आ जाए, और इतना हल्का भी नहीं देना है कि पता ही ना चले। इसको हल्के हल्के प्रेशर देना है। प्रेशर देने से पॉइंट स्टिमुलेट हो जाएगा। इस तरह से देने के बाद आपने क्या करना है, एक टेप के ऊपर इस तरह से मेथी दाना लगाना है। इस तरह से टेप के ऊपर मेथी दाना लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद आपने क्या करना है, जिस पॉइंट के ऊपर प्रेशर दिया था आपने, उसी पॉइंट के ऊपर इस तरह से मेथी दाना चिपका देंगे इस तरह से। इसके बाद में आपने क्या करना है, इसको आपने हल्का हल्का प्रेशर देना है। इस तरह से हल्का हल्का प्रेशर देंगे। एक दिन में आपने इसको कम से कम 5-7 बार प्रेशर देना है, तकरीबन 1 घंटे के बाद। इस तरह से प्रेशर देंगे। कम से कम डे टाइम में आपने इसको प्रेशर देते रहना है। 5 से 6 घंटे तक आपने मेथी दाना लगाना है। 5 से 6 घंटे तक आप डेली मेथी दाना लगाइए। 2-3 दिन आपको लगाने में आराम आ जाएगा। थैंक्स दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।